बारिश और पकौड़ों का जो प्यार है ना, शायद उसे कोई भी बयां नहीं कर सकता। बारिश आ गई है, चलिए आज बनाते हैं प्याज के पकौड़े। सबसे पहले प्याज को लंबा लंबा कट कर लेना है। इनके सारे लच्छे अलग कर लें। फ्रेश धनिया, नमक, लाल मिर्च, धनिया पाउडर और हल्दी को मिलाएं। यहाँ पे आपने नींबू भी ऐड करना है, मैं भूल गया था। चाहे तो हरी मिर्च और कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, टोटली ऑप्शन है। तो अच्छे से मिला के 5 मिनट के लिए साइड में रख देना है। 1 कप बेसन और 1 कप कॉर्नफ्लावर को मिलाएं। अब तो उसे अच्छे से मिक्स करें इसको, देन सेम प्रोसेस को फिर से फॉलो करें। बीन को आपने गरम तेल में कुरकुरा होने तक अच्छे से तल लेना है। कमेंट में बताइए आपको कौन से पकोड़े पसंद हैं बरसात में। वीडियो पसंद आया तो फूड अटेंटी को लाइक शेयर फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना।